तो गाइस एक बार टेक्नो गेमर्स को एक गिफ्ट दिया गया जिसको खोलने के बाद टेक्नो गेमर्स प्रॉपर्ली शॉक्ड हो गए कि यार ये क्या चीज़ दे दी है। तो वो वीडियो क्लिप मैं आप लोग को दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आप टेक्नो गेमर्स के बिग फैन हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और गाइस अगर आपको टेक्नो गेमर्स पसंद है तो कमेंट में ये वाला इमोजी ड्रॉप करो, और अगर टोटल गेमिंग तो कमेंट में ये वाला इमोजी ड्रॉप करो। अभी वो वीडियो क्लिप देखो। जल्दी से खोलते हैं भाई, ज़्यादा ऐसे ऐड वैड नहीं आनी चाहिए। काम कीजिए तो गन्स दिए भाई। अब ये गन है या फिर सच में रिवॉल्वर ही लिखा हुआ है इस पे? नहीं, ये परफ्यूम है आपके लिए, बट इसका पैकेज बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में किया हुआ है। बट ऐसा आपको कैसे पता कि मेरे को ऐसे गन्स वन्स पकड़ना पसंद है?